रेगिस्तान में नदी के किनारे कई दिनों से सूखा हुआ पेड़ लगा था। तभी एक डॉल्फिन मछली अपने मुंह से रोज पानी डालना शुरू कर देती है। कुछ महीनों में पेड़ हरा भरा बन जाता है। एक दिन एक हरे रंग का तोता आता है और उसी पेड़ की डाल पर बैठ जाता है। फिर तोता उसी डाल पर अपना घोंसला बना लेता है। कुछ दिनों में वहीं पर तोते के बच्चे भी हो जाते हैं। तोता और बच्चे एक दिन रेगिस्तान में दाना चुगने आते हैं। तभी एक दुष्ट व्यक्ति पेड़ को काट देता है। जब तोता आकर देखता है तो रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब नहीं किया।